सालों में यहाँ पे बुलेट ट्रेन दौड़ेगी। ये है मुंबई, गुजरात से मुंबई जा रही है। ये है मुंबई, ये है मुंबई और ये है गुजरात। ये हमारे दो मित्र गाजीपुर के रहने वाले हैं। ये लाइट जो जल रहा है आपको बड़ा बड़ा लाइट पार्किंग टाइप का दिख रहा है। ये हमारी कंपनी देखिए